कैसे ठीक करेंगे ड्राई कफ को? कई बार ना जिद्दी कफ हो जाता है, मुझे भी ऐसा हुआ था, 3 महीने रहा था। मेरे कुछ एक वीडियो देखेंगे जनवरी वाले, तो खांसते हुए वीडियो बनाए थे। तो हो जाता है कई बार जिद्दी कफ, कुछ नहीं कर सकते। ये डाइट पे रहिए, इट विल हील ऑन इट्स ओन। फिर भी जल्दी हील करना आपको, जल्दी है तो दिन में 3 बार 1 चम्मच हल्दी का पाउडर जो घर पे होता है, और 1 कप गर्म पानी सुबह दोपहर शाम पी लीजिए, और ऐसा पीते रहिए कुछ दिन, तो चला जाएगा वो। राइट, तो इतना ही है।